Hello everyone, a very good morning to all of you. Students of class 4th, how are you all? Are you fit and fine? Okay. So students, as yesterday there was completed the chapter first of remaining exercises. Hope so all have also done and completed. Okay. So now from today we'll start the next chapter, that is Neha's alarm clock. Okay, Neha's alarm clock. Chapter name is this. And the page number, let me show you, that is the page number 6. Page number 6. So in the chapter there's a girl, okay, and whose name is Neha, and she's also having an alarm clock. The story is related to her alarm clock. Start now, narrator. Okay, what's the narrator? Means a person who writes or speaks the story. A person who writes any story, that is called narrator. ठीक है ना, जिसने क्या किया, जिस पर्सन ने स्टोरी को राइट किया है, ठीक है, नरेटर ने, एंड स्पीकिंग भी कर रहे हैं. नरेटर सीज रिंग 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 मीन्स क्या हो रहा है, अलार्म की जो साउंड होती है, बिकॉज यू ऑल्सो वेन एवर यू गेट अलार्म साउंड, ओके, सो दैट यू गेट रिंग रिंग रिंग. ठीक है, अलार्म की साउंड यहाँ पे रिंगिंग हो रही है. Off goes the alarm clock at 6 in the morning. Means जो अलार्म है वो at 6 AM, okay, in the morning अलार्म जो है वो रिंगिंग कर रही है. ठीक है ना, मीन्स अलार्म जो बजनी है, अलार्म बजनी शुरू हो गई है. ठीक है, उसकी रिंगिंग शुरू हो गई है at 6 in the morning, अपने टाइम पे. और उसकी टाइमिंग क्या फिक्स की गई थी, उसकी टाइमिंग at 6 AM in the morning, okay, और at 6 AM पे फिक्स की गई थी, तो इसलिए अलार्म अपने टाइम पे रिंगिंग करना स्टार्ट कर दिया है. नेहा मेक्स अ फेस एंड नाउ टिल दैट टाइम नेहा वॉज स्लीपिंग एंड देन व्हेन शी लिसन दिस अलार्म साउंड देन मेक्स अ फेस. वो क्या करती है, अपने फेस को बनाती है, मीन्स शी मेक्स हर फेस एंड कवरिंग हर ईयर्स विद द पिलो. और क्या करती है, वो अपने ईयर्स को अपने पिलो से कवर कर लेती है. ओके, क्या करती है, अपने ईयर्स को, जो भी उसने पिलो यूज़ किया है, उस पिलो से अपने ईयर्स को कवर कर लेती है बाय मेकिंग फेस. स्नगल्स अंडर द वार्म ब्लैंकेट एंड अगेन शी वेंट इनसाइड द वार्म ब्लैंकेट. और इस तरह से वो अगेन अपने वार्म ब्लैंकेट के अंदर चली जाती है. ओके, बट she knows she has to be get up. But नेहा knows, नेहा को पता है that she has to get up, कि उसे क्या करना पड़ेगा, उसे मॉर्निंग में अब वेकअप करना पड़ेगा. गेट अप मीन्स उठना पड़ेगा. ओके, उसे मॉर्निंग में उठना है. she knows, वो जानती है, उसे पता है. she muttered to herself. muttered means talk to herself, talk to himself means आपस में बात करना, खुद से बात करना. ठीक है, she muttered to herself means she is saying to herself, oh no, now I have to be get up, okay, because alarm clock has been started. Then Neha said again, this alarm clock always rings at 6 and pulls me out of the bed. means Neha is muttering. yes, नेहा जो है वो muttering कर रही है, she is muttering to herself. दिस अलार्म मीन्स ये जो अलार्म क्लॉक है ऑलवेज रिंग्स एट 6 मीन्स ये क्या होता है, हमेशा 6 o'clock पे ये रिंग होता है, ये रिंगिंग होनी शुरू होती है. एंड पुल्स मी आउट ऑफ द बेड, और मुझे हमेशा बेड से पुल कर देता है, मीन्स मुझे बेड से हमेशा उठा देता है. ओके, मीन्स मुझे उठना पड़ता है, हैव टू बी वेकअप आफ्टर लिसनिंग दिस अलार्म क्लॉक एट 6. ओके, इट इज़ सो अनफेयर एंड नाउ शी सेड इट इज़ सो अनफेयर मीन्स ये बहुत गलत बात है, मीन्स इट इज़ नॉट गुड, ये अच्छी बात नहीं है. ओह हाउ आई वुड टू लव और हाउ आई वुड लव टू स्लीप अ लिटिल लॉन्गर इन द मॉर्निंग. अब यहाँ नया कह रही हैं, सो सेइंग टू हरसेल्फ, ओह मीन्स हाउ आई वुड लव मीन्स क्या मैं मॉर्निंग टाइम में कुछ और टाइम तक स्लीपिंग नहीं कर सकती. मीन्स हाउ मच आई लव टू स्लीप, जितना मीन्स मैं स्लीपिंग करना लव करती हूँ, लाइक करती हूँ. ठीक है, मीन्स स्लीपिंग करना मुझे अच्छा लगता है, तो मैं कुछ और टाइम तक मॉर्निंग में स्लीपिंग नहीं कर सकती हूँ.
मीन्स सी इज सेइंग टू हर सेल्फ, सी इज़ मटरिंग टू हर सेल्फ। ये सारी जो टॉकिंग है वो खुद से कर रही हैं, ठीक है ना। स्पीक बहुत ही स्लोली वॉइस में, स्लोली साउंड में खुद से टॉकिंग कर रही हैं। आई विश दिस क्लॉक वुड फॉरगेट इट जॉब सम टाइम। यहाँ पे विश कर रही हैं, आई विश मीन्स मैं विश करती हूँ ये क्या, ये जो क्लॉक है, ये जो क्लॉक है वो अपना जॉब मीन्स अपना वर्क मीन्स ये जो रिंगिंग करने का जो वर्क होता है, ये सी सेइंग दैट ओके स्टूडेंट्स, एंड नाउ शी इज़ विशिंग दैट दिस क्लॉक वुड फॉरगेट इट जॉब सम टाइम। मीन्स ये जो रिंगिंग होती है एट 6 o'clock पे, ये अपने जॉब मीन्स अपना वर्क जो है कुछ टाइम के लिए फॉरगेट हो जाए। ओके, एंड नाउ नरेटर इज सेइंग समथिंग फॉल्स, नाउ समथिंग हैज़ फॉलन डाउन। नेहा स्माइल्स, और नेहा क्या करती हैं, नेहा जो है वो स्माइल करती हैं। ओके, एंड नाउ नेहा सेज नेहा ओह माई क्लॉक हैज़ फॉलन, एंड देन नेहा saw that, then नेहा सी देयर नाउ हर क्लॉक हैज़ फॉलन। क्या हुआ है, उनका जो क्लॉक है, अलार्म क्लॉक है, वो फॉलन हो गया, गिर गया। ओके, हाउ हैप्पी आई एम, एंड नाउ सी सेज नाउ अब मैं कितनी हैप्पी हूँ, आई कांट टेल यू नाउ हाउ मच आई एम हैप्पी। ओके, वाई, बिकॉज टमोरो आई कैन गेट अप लेट, क्योंकि अब कल जो है नेक्स्ट डे मैं अब लेट से उठ सकती हूँ, बिकॉज देयर विल बी नो एनी अलार्म क्लॉक एंड दैट्स वाई आई विल बी लेट। ओके, आई विल बी स्लीप टिल लेट टाइम मीन्स। देन नरेटर सेड नेक्स्ट मॉर्निंग मीन्स नेक्स्ट मॉर्निंग क्या होता है, देयर वॉज नो अलार्म विद नेहा, बिकॉज दैट अलार्म वॉज फॉलन ना, दैट वॉज नॉट इन यूज, दैट वॉज यूजलेस नाउ। सो नेहा स्लीप्स एंड देन while getting no any type of alarm now नेहा was sleeping। वो नेहा जो है वो स्लीपिंग कर रही है, ओनली स्लीपिंग कर रही है। The small chirpy birds, and there was a small chirpy birds। Now what happened there, let's come with me। yes, पेज नंबर you have 7 now। यहाँ देखिए पेज नंबर 7 है, तो चलिए देखते हैं। yes, a small chirp bird which come to the window still every morning find Neha still sleeping। ओके, वन चिरपी बर्ड विच कम टू दी विंडो मीन्स क्या होता है, एक जो बर्ड है वो विंडो के पास आता है। ओके, स्टिल एवरी मॉर्निंग वो आता है, फाइन। ओके, एंड देन दैट बर्ड फाइंड, वो बर्ड जो है फाइंड करता है कि नेहा जो है स्टिल सी इज स्लीपिंग। ओके, वाई, बिकॉज हर अलार्म क्लॉक हैज़ बीन फॉलन नाउ, दैट वॉज नॉट इन यूज। ओके, एंड दैट्स वाई शी डिडंट गेट टाइम and she was sleeping। Birds, and now birds, when the bird shout to Neha, then that bird say wake up dear। now that bird has started to wake up to Neha, wake up dear Neha wake up, उठ जाओ आप, wake up fast, जल्दी उठ जाओ। Narrator, Neha gets up with a start। नेहा वहाँ क्या होता है, वो गेटअप होती हैं नेहा। ओह नो, इफ़ इट इज़ नॉट द अलार्म क्लॉक इट्स दीज बर्ड्स। एंड व्हेन नेहा वोक अप एंड नाउ वो देखती हैं कि यहाँ पे जब अलार्म क्लॉक नहीं है, जिससे मैं जो कि मुझे क्या करता था मॉर्निंग में वेकअप करा देता था, तो अब क्या है, इट्स दीज बर्ड्स, अब ये बर्ड्स हैं जो कि मुझे क्या कर रहे हैं, स्लीपिंग करने नहीं दे रहे हैं। Why don't they leave me alone? And now she is saying why don't they leave me alone? ये लोग मीन्स ये सारी जो चीज़ें हैं मुझे अकेला क्यों नहीं रहने देते, why do they disturb me? मुझे ये सारी चीज़ें फर्स्ट टाइम अलार्म क्लॉक एंड सेकेंड टाइम बट why are they disturbing me? सारी चीज़ें मुझे डिस्टर्ब क्यों कर रही है, परेशान क्यों कर रही है, मुझे अकेला रहने क्यों नहीं दे रहे हैं। ओके, समटाइम यू ऑल्सो से आई स्पीक लाइक ना नरेटर, इवन दिस विश ऑफ नेहाज कम्स ट्रू। और ये जो विश थी वो नेहा की वो ट्रू हो गई। कैसे, द नेक्स्ट मॉर्निंग देयर इज़ नॉट ओनली नो अलार्म क्लॉक, देयर आर नो बर्ड्स आइदर। एंड क्या हुआ, नेहा ने जैसे ये विशिंग की कि ये जो बर्ड्स हैं वो बर्ड्स जो हैं वो यहाँ से चले जाने चाहिए। एंड व्हाट हैपेंड नेक्स्ट मॉर्निंग, नाउ ओनली देयर वाज नो अलार्म, वहाँ पे अलार्म ही नहीं थे क्योंकि अलार्म तो ऑलरेडी इनके अनयूजफुल हो गए थे। और जो बर्ड्स थे वो भी नेहा को वेकिंग करने के लिए या वेकअप करने के लिए नहीं आए थे। ओके, देयर आर नो बर्ड्स आइदर, वहाँ पे कोई बर्ड्स भी नहीं थे। बट देयर इज समवन एल्स हु डज नॉट वांट हर टू मिस द स्कूल बस, बट
वहाँ पे कौन था, बट वहाँ पे कौन था, मीन्स एक्सेप्ट ऑफ अलार्म क्लॉक एंड बर्ड्स, ओके, हु डोंट वांट, जो नहीं डजंट वांट, नहीं चाहती थी कि नेहा जो है अपनी स्कूल बस वो मिसिंग करे। कैन यू गेस हु इज़ इट? क्या आप गेस कर सकते हो कि वो कौन है? द बिग ब्राइट सन, येस, दैट बिग ब्राइट सन वॉज देयर, मीन्स ही फील्स नेहाज रूम विद अ वार्म स्माइल। क्या हुआ? जो बिग ब्राइट सन था मॉर्निंग के टाइम, उसने क्या किया, नेहा के रूम को फिल कर दिया, भर दिया विद अ वार्म स्माइल। एक वार्म स्माइल के साथ नेहा के रूम को बिग ब्राइट सन ने उसको क्या कर दिया, उसको फिल कर दिया। एंड नाउ व्हेन नेहा विल गेट द सनशाइन, हार्ट सनशाइन, एंड देन शी विल गेट अप, ओके, वो गेटअप होंगी ना, यस, उसके बाद वो गेटअप होंगी एंड देन शी विल गेट रेडी फॉर स्कूल एंड शी विल गेट हर स्कूल बस ऑल्सो। But Neha was thinking only school, means alarm clock was disturbing to her and birds were, okay. But this okay students, so now it was today's explanation. So students, have you understood whatever I explained today? समझ में आप लोग को? Okay, if you have understood, that's good. Now read the chapter, okay, and read the chapter of remaining passages, okay. Now thank you, have a good day.